आपका सवाल है, ऐसा कौन सा पक्षी है जो हवा में पानी पीता है? आपके ऑप्शन है ए कौवा, बी गौरैया, सी चातक, डी हेरियल। अगर आप भारत देश के एक सच्चे देशभक्त हैं, तो तिरंगे के लिए एक लाइक और एक सब्सक्राइब तो जरूर करें। आपका सही उत्तर है ऑप्शन सी चातक।